ਨਹੀਂ ਹਲੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬਿੱਟੂ ਜੀ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹੀ ਚੱਲ ਪੋ ਫਿਰ ਤਾਂ ਬਿੱਟੂ ਆਪ ਹੀ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦਾ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦਾ ਨਿਰਮਲ ਸਿੰਘ ਐਮਐਲਏ ਛਤਰਾਣਾ ਵਾਲੇ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਾਅਦ ਚ ਦੱਸ ਦਿਆਂਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਣ ਲਓ ਆਪਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੀ ਘਰ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਸੁਣ ਲਓ ਪਹਿਲਾਂ हलका दाखा से विधायक मनप्रीत सिंह अयाली के घर में प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए मजीठिया ने कहा कि बिट्टू ने भटिंडा में पत्रकार वार्ता के दौरान राज्य की समस्याओं के लिए मनप्रीत बादल को जिम्मेदार माना। राज्य की हालत को कांग्रेस के सांसद ही बयान कर रहे हैं, इसका खुलासा सीनियर अकाली नेता विक्रमजीत सिंह मजीठिया ने किया। क्या कहा मजीठिया ने, आप खुद ही सुन लीजिए। की कारण रहे जेडे तीन साल दे विच, जेडे मैं पहले साल गल कही सी जदों गवर्नर दे भाषण तो बाद एड्रैस किया फ्रांस मिनिस्टर ने भी वह गल्लां क्यों असी पूरियां नहीं कर सके, इस बारे जरूर वो चानण पाउण। उहदे विच मैं मीडिया ये कोई देखो लुकी छिपी गल नहीं हो, जे थोड़े मूहरे एवें मैं इस क्वेश्चन नूं अंगौला करके ना जवाब दे के निकल जाऊंगा उहदे नाल लोग सब जानते हैं। अज जरूर बहुत बड़ा दबाव मुख्यमंत्री साहब ते फाइनेंस मिनिस्टर दे उत्ते आ, मतलब गल की आ, एक गड्डी आ, एक गड्डियां है 17 गड्डियां लैणियां उहदी एक मीडिया च खबर चली जाती है, हुण 17 गड्डियां जे कंडम हो गई गड्डियां लैण दे साडे कोल नहीं। इह कई बार दुख भी लगता भी गीजर किन्ने लगे आ जी, एसी किन्ने, वह कई बार गीजरां दा की हुंदा जिवें पहलां कोठी किसे मंत्री कोल हुंदी आ ते उह गीजर जिहड़े उहदे 5-6 कमरियां च पहलां लगे हुंदे आ उह नवां जदों मिनिस्टर आउंदा उह नवें लग जांदे आ, उह कोठी तों उह लाउंदे नहीं, उह पुराने चली आ रहे आ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਹੁਣ 17 ਗੀਜ਼ਰ ਕਿਤੇ ਫਰਾਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਵਰਤੀ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਲਾਉਣੇ ਆ 17 ਤੇ। ਪਰ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ, ਜਦੋਂ ਕਰਜ਼ੇ ਦੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕਰਜ਼ਾ ਲੈਣਾ ਵੀ ਕੋਈ ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਸਾਡੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗੀ, ਫਰਾਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਚੰਗੀ ਨਾ ਲੱਗੇ ਗੱਲ, ਪਰ ਜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਪੰਜਾਬ ਉੱਤੇ 4-5 ਹਜ਼ਾਰ ਕਰੋੜ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਹੋਰ ਚੜ੍ਹ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈ ਚੱਲਿਆ, ਪੰਜਾਬ ਸੂਬਾ ਇਸ ਕਰਜ਼ੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਚੜ੍ਹਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਪਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਹਿਮੀਅਤ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਹੂਲਤ ਕਿਵੇਂ ਮਿਲੇ, ਪ੍ਰਾਇਓਰਟੀ ਉਹ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਆ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣੇ 10 ਸਾਲ ਰਹੇ, ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਲੁੱਟਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਆਏ, ਪਰ ਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਭਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਉਹਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਪੈਸਾ ਖਰਚਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਚਾਹੇ ਉਹਨੂੰ ਸਹੀ ਢੰਗ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਏ ਉੜਾਇਆ। ਪਰ ਸਾਡੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹ ਦੇਖਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਮਹਿਕਮੇ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਆ ਉਹ ਫਾਈਨਾਂਸ ਤੇ ਆ ਕੇ ਰੁਕ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਫਾਈਨਾਂਸ ਵਾਲੇ ਫਾਈਲ ਨਹੀਂ ਕਲੀਅਰ ਕਰਦੇ, ਫਾਈਨਾਂਸ ਵਾਲੇ ਰੋਕੀ ਬੈਠੇ ਆ। ਤੇ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਹੁਣ 2 ਸਾਲ ਦਿਲ ਖੋਲ ਕੇ ਦਿਲ ਵੱਡਾ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਉਹ ਪੈਸੇ ਆ ਜਿਹੜੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ MLA ਵੀ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਜੀ, 100-100 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ MLA ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਹਲਕੇ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ, ਗੱਲ ਕਿੱਡੀ ਕਾ, ਚਾਹੇ ਕਿਤੋਂ ਕਰਜ਼ਾ ਵਰਲਡ ਬੈਂਕ ਤੋਂ ਲੈਣ, ਚਾਹੇ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਝਦਾਰ ਨੇ। ਨਹੀਂ ਹਲੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬਿੱਟੂ ਜੀ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹੀ ਚੱਲ ਪੋ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਬਿੱਟੂ ਆਪ ਹੀ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦਾ, ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦਾ, ਨਿਰਮਲ ਸਿੰਘ MLA ਛਤਰਾਣਾ ਵਾਲੇ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਦੱਸ ਦਿਆਂਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਣ ਲਓ, ਆਪਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੀ ਘਰ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਸੁਣ ਲਓ ਪਹਿਲਾਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਬਜਟ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਸਾਨੂੰ ਹਾਂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਮਗਰ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਗਿਓਂ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਕੱਢਦੇ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਸਾਰੇ ਹਾਊਸ ਨੂੰ ਮਿਸਲੀਡ ਕਰਨ ਲਈ ਉਹਨੇ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਠਹਿਰਾਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਅਫਸਰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਰਲੀ ਮਿਲੀ ਭੁਗਤ ਕੀਤੀ, ਉਹਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਤਾਂ ਪਰਦਾ ਫਾਸ਼ ਕਰਤਾ। ਔਰ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਵੇਖੋ, ਅੱਜ ਇੰਨੀ ਠੰਡ ਦੇ 'ਚ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ, ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬੈਠਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਨੰਨੇ ਮੁੰਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਤਾਂ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਰਹੀ, ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਅਖਬਾਰਾਂ ਦੀ ਫਰੰਟ ਪੇਜ ਦੀ ਖਬਰ ਹੈ, ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਵੀ ਇਹੀ ਸੀ। ਔਰ ਉਹ ਉਸ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਕੀ ਹੈ, ਉਹ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਇਹਨੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਖਜ਼ਾਨਾ, ਸਾਰੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਾਂ ਲੈ ਦੇ ਕੇ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਜਾ ਰਹੀਆਂ, ਤਦੇ ਇਹ MLA ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਆਪ ਹੀ ਬੋਲ ਪਏ। ਔਰ ਉਹ ਅਗਲੀ ਗੱਲ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਜੇ ਕੋਈ ਟੀਚਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਪਿਆਰੇ ਮਿੱਠੇ ਮਿੱਠੇ ਬੋਲ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਲਿਓ। ਇਸ ਲਈ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਕੀ ਪਏ ਆ ਜੀ, ਇਟਸ ਅ ਵੈਰੀ ਸੀਰੀਅਸ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ। ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤਾਂ 'ਚ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਬਿੱਟੂ ਜੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਇਹ ICU 'ਚੋਂ ਜਦ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਇੱਕ ਮਰੀਜ਼ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬਦਲੋਗੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ICU 'ਚੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇਕਾਨਮੀ ਨਹੀਂ ਕੱਢ ਸਕਦੇ। ਉਹਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਫਾਈਨੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਫੇਲੀਅਰ ਦੱਸਿਆ ਸਪਸ਼ਟ ਰੂਪ 'ਚ, ਜੇ ਉਹਦੇ ਲਫਜ਼ਾਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਿਚੋੜ ਕੱਢ ਦਿਓ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਅੰਦਰੂਨੀ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹਿ ਕੇ, ਹਰ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹਿ ਕੇ ਜਾਂ ਹਰ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹਿ ਕੇ ਜੋ ਵਿਚਾਰਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ
बिट्टू जी नू एक गल दी चलागा करदा कि उन्होंने सच्चाई नू कबूलिया और वेखो इस गल कोई छोटी मोटी नहीं 300 किलोमीटर चल के जाना यह बयान लुधियाने च भी दिता जा सकता सी मगर बठिंडे जाके हिक ते बह के फिर खजाना मंत्री दे हलके च एरिए जाके बयान देना ये बड़े वड्डे मैंने निकल गए और गल्लां उन्होंने केड़ियां कीतियां कि जदों चोर मैनोफेस्टो बनिया सी एक खजाना मंत्री उहदे मेन लंबड़दार सन जिहड़े तैयार करन कमेटी दे चेयरमैन सन सब कुछ जाणदे होए असीं पहलां वी इह गल कही सब कुछ जाणदे होए उदों वी लोकां नाल धोखा कीता फ्रॉड कीता 3 साल निकल गए सब नूं गली बाती चारी गए कि जी एवरीथिंग देखो ये तो सब तो की थोनों एडा फोबिया होया श्रोमणी अकाली दल बीजेपी का की एडा थोनों बुखार चढ़िया साडा हर गल का एक स्टैंडर्ड बहाना है ये तो जी पिछली सरकार जिम्मेवार यार थोड़े आप दी वजारत का अंत समा तुरिया आउंदा है और लोग थोनों सवाल कर रहे थोड़ी जीरो परफॉर्मेंस नॉन परफॉर्मेंस कि थोनों आप दी वजारत नहीं चलाउणी आ रही ये असी नहीं कह रहे पंजाब दे लोग भी कह रहे थे हुण तां कांग्रेस दे सीनियर लीडर भी कहना शुरू करते और बिट्टू जी दा परिवार दे वल्लों ये गल आउणी जिहड़ा आपदे आप नूं टकसाली कांग्रेसी परिवार मन्नदा जिन्हां दे दादा जी जिन्हां दे बुजुर्ग कांग्रेस दे बहुत वड्डे वड्डे अहुदे ते रह चुके आ उस परिवार दे मैंबर पार्लीमेंट तो ये गल जाके कहनी कि अज जो कांग्रेस पार्टी का बेड़ा गर्क होया उहदे लई इको एक बंदा जिम्मेवार है खजाना मंत्री साहब मनप्रीत सिंह बादल मैं समझदा कुछ रही नहीं गई पिछे गल और वड्डी गल देखो उन्होंने दो गल्लां होर कीतियां ये भी कबूलिया कि डिवेलपमेंट कोई नहीं हो रही देखो खजाना मंत्री दिल्ली जाते वार्ड लैके आते हैं तो एम पी इतने बैठा कहता कि डिवेलपमेंट तो हो नहीं रही कहता बठिंडा भी हरे तो दाका भी हरे फिर दूजी गल कहते हैं कि जेडे बजुर्गों पेंशन का शगन स्कीम का अंगहीन बच्चों विधवावान जी सुख सहूलत की गल की एक्सी स्कालरशिप की गल की सुख सहूलत नहीं जा रही सारिया चीज़ों से फेल हो गई है और खजाना मंत्री उसके लिए जिम्मेवार है और फिर अगली गल सलाह करते कि असी कैप्टन अमरिंदर सिंह को जावांगे तो यह जे नॉन परफॉर्मिंग मिनिस्टर जेड़ा कुछ समा पहला फसली बटेरे जेड़े आया राम गया राम की पॉलिटिक्स करते जेड़े मौके दी मौके आए तो कांग्रसियों का हक मार गए और उन्होंने फिर ये गल भी कही कि बड़े अगे बड़े लायक कांग्रसी ने MLA जेड़ी इस तो वधिया ड्यूटी निभा सकते और एक उदाहरण नहीं दिता कई उदाहरण दे गल की कि श्रोमणी अकाली दल BJP की सरकार वेले भी खजाना मंत्री का यही टेप रिकॉर्ड हों खजाना खाली मनप्रीत सिंह बादल का मगर उस तो बाद बीबी उपिंदरजीत कौर आए उन्होंने कदे गल नहीं कही वधिया काम किए वधिया सहूलत दित्तियां 12 च सरकार फिर बन गई फिर 5 साल परमिंदर सिंह ढींसा जी है उहदा भी जिक्र किया कि उन्हां दी कारगुजारी भी सरकार की बादल साहब की शिफ्ट की सरकार की कि वधिया सी सो मैं समझदा इस तो वड्डा विंडीकेशन इस तो वड्डा सबूत की मिल सकता है कि कांग्रेस दे सरकार दे वजीरां दे की हालात बने पे और एक पहले नहीं इस तो पहला जेडे CM साहब दे एडवाइजर भी सी अपना राजा वड़िंग जी उन्होंने भी कहा कि नलायक वजीरां नूं बाहर करो लायक MLA नूं वजीरां दी वारी दिओ सो ये कला असी नहीं कह रहे सारे पंजाबी ये महसूस करते हैं किसी देखो अज बड़े अफसोस नाल एक गल तुसी पता नहीं रिलाइज करते हो नहीं करते रोज़ रौला पैंदा है परफॉर्मेंस दे उत्ते केड़े आफ्टर DSP सेखो नाल जो गल हुई है उन्होंने इनक्वायरी किने मार्क की सरकार ने उस वक्त दे कैबिनेट मिनिस्टर नवजोत सिंह सिद्धू ने हुण अफसर दी की ड्यूटी सी जो इनक्वायरी करता कि नहीं करता कि उहदे च सी कि मैं इनक्वायरी ना करा उन्हें इनक्वायरी की सच्चाई सामने लैके आया रौला पिया उन्हूं उदों भी गालां कढ़ियां थ्रैटन किया गया
कि तू देखी तेरे नाल की होंदा। हाई कोर्ट बारे भी शब्दावली माड़ी वरती गई, विधानसभा च रौला पिया, और अज वो थोड़े सामने आ गया कि सही काम करने वाले नूं सस्पेंड। तो जेड़ा एक संकेत भेजा कि जेड़ा एमएलएयां दे आखे वजीरां दे आखे नहीं लगेगा, फिर उहदे नाल बलविंदर सेखोवाली होगी, फिर कितों तुसीं आस रखते हो कि किसी ने इंसाफ दे देना। हर बंदे नूं आपदी नौकरी प्यारी है, हर कोई तो मरजीवड़ा बन नहीं जाना, मगर इन्हां हालातों च मैं समझदा कांग्रेस सरकार की फेलीअर्स कमिंग फ्रॉम राहुल गांधी के चेते मैंबर पार्लीमेंट जेड़े ब्लू आइट बॉय मने जाते राहुल गांधी के, बेअंत सिंह परिवार कांग्रेस पार्टी का ब्लू आइट परिवार जेड़ा आप दी उंगल रख के दस सकता कि मैं आनंदपुर साहब तो टिकट लड़नी है, लुधियाने तो लड़नी है, और इन्ह की गल सुनी जाती है। अज ओ राहुल गांधी गांधी परिवार का मैंबर कांग्रेस सरकार की वजीरां की परफॉर्मेंस नू जीरो दस रहा, मैं समझदा इस तो बाकी कोई गल ही नहीं रही। और तीजी गल इन्होंने गल की हाल वेख लो, वो निर्मल सिंह छतराणा साहब कांग्रेस के MLA ने कहते जी मैं तहसीलदार नू बदलाउणा चाहुंदा, क्यों क्योंकि कहते जी पैसे मंगदा सब तो, कहिंदा मेरा लिहाज उन्हें किया पहला 30,000 मंगदा सी फिर 15 ते आ गया, और कहिंदा मैं कांगड़ नू जाके दस्या काली दवाई वाले नू, और कांगड़ साहब कहिंदे कि कोई जवाब नहीं। सो मतलब कि मिनिस्टर इज इनकरेजिंग करप्शन, इहदा तो यही मतलब निकलिया कि जब वजीर नू एक MLA ने कहता कि ये पैसे मंग रहा, बंदे का नौ दस्ता कौन लै रहा है, कितों लै रहा है, तो फिर कोई कार्रवाई नहीं, फिर तुसी की कहोगे कि सारी करप्शन च मिलिया कौन इनवॉल्व, और ये गल्लां कौन जनतक कर रहा है, लोग कर कर हंब गए, ओपोजिशन वाले करते हैं तो इन्हां नू गल चंगी नहीं लगती, हुण तां इन्हां दे आप दे वजीर MLA MP करन लग पे। सो दिस इज़ अ वेरी सीरीयस सिचुएशन, और करप्शन गैंगस्टर पुलिस नैक्सेस मिनिस्टर नैक्सेस आ खजाना मंत्री जिहड़ी लाइफ लाइन है स्टेट की, जिन्हें सारिया सहूलत देनिया स्टेट नू चलाउणा स्टेट नू दिशा देनी है, ओदी नाकामी बारे एक MP वल्लों बयान आने, करप्शन की गल्लां आउणियां, एक क्लीयरली शोज कि ऑल इज़ नॉट वैल इन पंजाब सरकार दे विच, और ये बाकी वजीर भी जेड़े MLA साहिबान कह रहे हैं कि फेर बदल होनी चाहिए, इसलिए रौला पा रहे हैं क्योंकि सरकार नू आपदी सरकार नू आपदे वजीरां दी परफॉर्मेंस नू जीरो मान रहे, उन्होंने सलाह मननी चाहिए, इसे काम लई सलाहकार रखे सी, नहीं तो बिल्कुल जी बिल्कुल, वो तो मैं ही कह रहा कि साड़ी ना सुनो थोड़ी ना सुनो, तुसी चौथा पावा थोड़ी भी ना कोई सुने, पंजाब दे लोकां दी कोई ना सुने, इन्हां दी सुन लो आपदे चेतियां दी, छड्डो सब दियां गल्लां, ये तो हम कांग्रेस ही सवाल उठा रहे हर गल पे, और सीनियर और पीपल और जेड़े ये भी उजागर कर रहे हैं कि असी पक्के कांग्रेसी हाँ, कहीं आया गया आया राम गया राम वाले ने फसली बटेरे ने साड़ी गल सुनो, स्पष्टता करी जाता और की कुछ कह दे, हुण उत्ते बेचारे ते अज रात नूं दबाव पै जाना, सवेर तक उन्हें नवे बयान छड़ देने क्योंकि हुण दबाव पऊगा, क्योंकि खजाना मंत्री साहब भी अज बोले आ बठिंडे च कहिंदे जी जे कोई गल सी ते जाखड़ नूं दस दिंदे, जाखड़ दे कोल तां पक्की फायर ब्रिगेड दित्ती आ, जिहड़ा औखा आउंदा उह ते पाणी पा दिंदा कि कोई ना कोई ना कोई ना, ते तुसीं वेख ही रहे हो कि लोकां दी गल ना आवे पाणी पा दिओ हर कम नूं। देखो रंधावा थोड़ा ना हिल गया हुण, उह बेचारा इहनूं एवें टेंशन हो गई है, तुसी भी बाले सवाल ना पुछो उन्हू कि कुछ हो गया थोड़े जिम्मे पै जाए, थोड़ा चैनल हुण हटदा ही नहीं, इसलिए उहनू बेचारे नू एक तो उत्थों जग्गू की माता उहदी चाची हरजीत कौर उहनू तंग करती है, उत्तों उहदा यार जग्गू उहनू तंग करता है जेल चो बैठा, उत्तों थोड़ा चैनल नहीं हटदा मगर इतना इतना घुमाउंदा फिरदा उह भूप नू जा, ते उहदे बेचारे नू कुछ हो गया, अगे ठंड का मौसम है मेरे वीर नू ना तंग करो, उहदा कम तो हो ही जाना, वह किन्ना चिर बच जू। देखो जिहड़ी अज ये गल्लां गैंगस्टरां नाल संबंध आ जग जा रहे तो SSPs की रिपोर्टां ने पुलिस महकमे की रिपोर्ट, और वड्डी गल तुसी हाले तक इनवैसटीगेशन नहीं की, जिस दिन आप सारे रौले पाए है, तीन फोन जग्गू कोलों जेल महकमे ने रिकवर किए हैं,
आम जाके उत्थे पुछ लो कि सीधे फोन सुखी रंधावे कोल गए क्यों, क्योंकि उन्हां फोनां नाल डायरैक्ट इन टच सी। देखो उहदी माता नूं तां इहने सारी चौधर दित्ती है, ग्रांटां दित्ती है, मैं तां नहीं दित्ती आपदी चाची नूं इहने, और बार बार तुहानूं मिसलीड करदा इक गल तों कि जी जिहने फड़िया उह माड़ा हुंदा जी, 15 च असीं फड़ लिया, और फिर तुहानूं मिसलीडिंग हर गल च झूठ कहिंदा जी 44 परचे, 44 परचे नहीं 63 परचे है, और 63 परचियां तों सिर्फ 5 परचे मजीठे दे उहदे च ही फड़े गए, और ये परचियां दी क्यों गल लुकाउंदा। और वड्डी गल वेखो जिहड़ी रिट पवाई है हाई कोर्ट च, उहने नहीं पाई, कितें एवें कहो कि जग्गू ने पाती, मिंटो मिंटी और रिट पाई है सुखी ने पवाई है, और शब्दावली भी सुखी की वरती गई है 44 परचे जीते 63 परचे, वह 44 किवें दस रहा, वह दस रहा क्या 29 मजीठे दे, जिहड़ी गल ही झूठ है, 50% बैठ देते मतलब उन्हें क्यों ये कर रहे हैं, और रल मिल के सारी खेड खेड रहे, इन्हें वो जेल चो ट्रांसफर करनी सी, उन्हें माता का दबा सी चाची का यदा कि इनू ट्रांसफर कर अमृतसर, हुण घबरा गया, हुण कोर्ट का सहारा भालदा कि कोर्ट आर्डर दे दे ते मेरा आ भतीजा उहदा सुखी दा जग्गू पहुँच जाए उत्थे, मगर देखो सच सच आगू आऊ समझ। देखो देखो मैं प्राइम मिनिस्टर साहब तो बहुत बड़े आदमी है जी, मैंने क्या बोलना है, वो क्या बोल रहे नहीं बोल रहे, मैं तो यही बात बोलूँगा कि जी CAA में श्रोमणी अकाली दल का स्टैंड बड़ा स्पष्ट है कि रिलीजन के आधार पे ये नहीं इसको इम्प्लीमेंट होना चाहिए, इसको सबको जिनके साथ भी धक्का हो रहा है, इन ये तीन मुल्क की कोई अभी बात हो रही है, उन सबको अपनाना चाहिए, अगर अपनाने की बात हम कर रहे हैं, और इस बात में और जो दिल्ली में हालात बने हैं, चाहे वो स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे थे या कोई कर रहे थे, किसी के साथ जबर ना होए जी, बड़े आप हर चीज़ का डायलॉग होता है, डेमोक्रेसी में डायसेंट, डेमोक्रेसी में विचारों का मतभेद बड़ा जेन्युइन सा काम है, और यही डेमोक्रेसी की खूबसूरती है, तो उस खूबसूरती को बरकरार रखते हुए ये कोई किसी को उसमें कोई इश्यूज है वो सेटल करने सरकारों का काम होते हैं। हम तो आज से नहीं बोल रहे जी, हम तो पार्लियामेंट में भी बोल के आए हैं, हम तो बड़ा स्पष्ट सुखबीर जी पार्लियामेंट में बोला है, बुंदर साहब पार्लियामेंट में बोला है, उस दिन से रोज ही बोल रहे हैं।